आज हम मटन की चापें बनाएंगे। मसाला हमने पीस के तैयार कर लिया है और ये प्याज, अदरक और थोड़ा सा लहसुन 5-6 कली बारीक काट लिया है। अब हम इसको आज हमने चापों को थोड़ा सा हल्का सा पानी डाल के बॉईल कर लिया है। एज यूजुअल हम तेल डाल दिया है हमने। तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाए फिर हम इसमें बाकी ये हम टेस्ट कर लेते हैं। अभी तेल पूरी तरह से गर्म नहीं हुआ है। शेफ चापे बनाओ। चापे काय की चाप है? बकरी मटन चाप। तेल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें ये कटा हुआ प्याज, लहसुन और अदरक डाल देंगे। इसको ब्राउन होने तक भूनेंगे। और उससे भी पहले आज इसी के साथ में हम जो चापें एक बॉईल किया है उसको वो साथ में डाल देंगे और साथ में ही पिसा हुआ मसाला डाल देंगे, जिसमें तेज पत्ता, काली मिर्च, लौंग, मोटी इलायची, छोटी इलायची, पोस्तदाना ये पीस लिया गया है और हम इसमें सब एक साथ मिला देंगे एक एक करके। ये हमने ये इसमें चापें डाल दी हैं ताकि और हम इसमें पिसा हुआ मसाला मीडियम आंच पर हमने मसाले को अब हम गोश्त चापों के साथ ही पकने देंगे ताकि वो अच्छी तरह से चापों के साथ या गोश्त के साथ मिक्स हो जाए। चापों को हमने हल्का सा नमक और मामूली सी हल्दी डालकर पहले बॉईल कर दिया था। अब हमने इसको प्याज, लहसुन, अदरक और पिसे हुए मसाले में मिला दिया है और बॉईल होने दे रहे हैं।
क्योंकि हमें ये चांपे हैं थोड़ा खुश्क यानी बिना तरी की या गाढ़ी तरी की थोड़ी बनानी है, तो इसलिए हम पानी को सूखने देंगे और इसको मध्यम आंच पर ढक कर रख देंगे, जिससे कि सब्ज़ी भी गल जाए और उसका पानी भी ख़त्म हो जाए।